वेलकम टू चौधरी मोबाइल जोन पाकपतन। आज इन्फिनिक्स का एक मोबाइल आया। इन्फिनिक्स, टेक्नो, ओप्पो, कोई भी कंपनी का मोबाइल हो, सेम इसका इंशाल्लाह हल होगा। देखिए इसकी ट्यून चलाते हैं। ये ट्यून चल गई, इसकी बहुत ही मध्यम आवाज़ आ रही। ये देखें, बिल्कुल मध्यम। कस्टमर का कहना है कि इसकी जाली जो ऊपर से ज़्यादातर दोस्त इसमें सुराख कर देते हैं, इस जाली में, तो इसकी आवाज़ तेज़ हो जाती है, लेकिन कुछ दिन बाद ये फिर ख़राब हो जाती है। तो कस्टमर कहता है कि प्लीज़ इसकी जाली भी ख़राब ना हो और इसकी आवाज़ भी तेज़ हो जाए और लाइफ टाइम के लिए हो जाए, दोबारा ये कभी ख़राब ना हो। तो इसको इंशाल्लाह आज बिल्कुल इजी तरीके से हल करेंगे। इसका बैक ढक्कन खोला। ये अभी तक मोबाइल ओपन नहीं हुआ है, मतलब जेन्युइन कंडीशन में है बिल्कुल। पहली बार इस पर काम होना है और काम कैसे करना है इंशाल्लाह आपको देख के काफ़ी इल्म होगा। अभी इसकी ट्यून चला के चेक करते हैं कि अभी आवाज़ में कुछ फ़र्क पड़ा है कि नहीं। अभी भी आवाज़ सेम ही है, कुछ ख़ास फ़र्क नहीं है। ये देखें, अब इसका हल करते हैं। ये ऊपर इसका देखोगे आप गौर से, तो ये एक जाली लगी हुई है। इसको निकालते हैं, किसी चीज़ की मदद से निकालते हैं। ये देखो, ये जाली है, ये इधर से निकल गई। ये देखो, इधर से इसका काफ़ी बड़ा सुराख है, जिधर से ये आवाज़ बाहर भी आती है, इधर से भी आ सकती है। इंशाल्लाह इधर से हम इस आवाज़ को क्लियर करेंगे और बिल्कुल आसानी से, और कभी भी इसको इंशाल्लाह ये ख़राबी नहीं होगी। और जो ये काम करने लगा हूँ, ये कस्टमर से पूछ के करना है, ताकि कस्टमर आपसे नाराज़गी का इजहार ना करे। कस्टमर कहे कि ये ख़राब कर दिया, पहले कस्टमर से इजाज़त लेनी इस काम की। अब इसको तसल्ली से देखें। ये देखें, जिधर ये निशान आ रहा है, ये होल नज़र आ रहा है, इधर से किसी चीज़ की मदद से निशान लगा लें। जैसे ये मैं लगा रहा हूँ, ये इधर से इधर तक ये निशान तो लगा लिए हमने। अभी हमने इसमें काविये की मदद से 2-3 छोटे छोटे सुराख कर देने हैं, बिल्कुल आसानी से। 1, 2, 3, ये 3 हो गए। 3 कर लो, 4 कर लो, उस एरिया में जो ज़्यादा बुरे भी नहीं लगे और हमारा काम भी हो जाए। ये देखें, अभी इसको ब्लेड की मदद से अच्छी तरह से ऊपर से और बीच में से साफ़ कर लें। ब्लेड की मदद से या कुछ भी चीज़ जिससे आप अच्छे से इसको ऐसे साफ़ कर लें। ये साफ़ हो गया। ये देखो, ये होल है। अब इसमें हमने एक जाली बनाकर लगानी है, ताकि इन सुराखों से इसमें कोई डस्ट वगैरह या कचरा चला ना जाए, जिसकी वजह से ये मज़ीद ख़राब ना हो जाए। भी ओल्ड स्पीकर है, इसकी हम जाली इस्तेमाल करेंगे। ख़राब स्पीकर आप भी कहीं आपके पास भी होगा। ये इधर लगा के इसको कैसे लगाना है अभी हम देखेंगे। ये काविये की मदद से भी लग जाएगा। अगर आपके पास कोई और तरीका है, किसी भी तरीके से इसको आप इधर जोड़ दें,
ताकि कोई भी डस्ट वगैरह हो वो इधर ही रुक जाए। काविया की मदद से मैंने इसको अच्छे से ये लगा लिया। ये देखो ये जाली बन गई। और इस मोबाइल की बैग को फिट करते हैं। बैग इसकी अच्छी तरह लग गई है। अभी हम इसके वही ट्यूने वगैरह चला के इसको चेक करते हैं कि आवाज़ में कमी आई ज़्यादा हुई है कि वैसे की वैसे है। ये देखो अल्हम्दुलिल्लाह आवाज़ काफ़ी तेज़ हो गई, काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो गई। जो हमारा मसला था वो हल हो गया। ये कभी भी अभी इंशाल्लाह इसकी आवाज़ कम नहीं होगी। ये किसी भी मॉडल में आप ट्राई कर सकते हो। इसका कवर भी चढ़ा लेंगे ऊपर तो इसमें आवाज़ में फ़र्क नहीं आएगा, क्योंकि ये ऊपर से इसका काफ़ी ज़्यादा खुला होता है। ये देखो बिल्कुल क्लियर आवाज़ है और काफ़ी तेज़ आवाज़ है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, प्लीज़ लाइक एंड शेयर।